क्या आपका नन्हा फरिश्ता कभी मैराथन रेसर की तरह तेज तेज सांस लेता है और अगले ही लम्हे योगी की तरह पुरसुकून? टेंशन ना ले। ये वक्फे वक्फे से सांस लेना यानी पीरियोडिक ब्रीदिंग कहलाता है और ये बिल्कुल नॉर्मल है। लेकिन अगर सांस का वक्फा 10 सेकंड से ज्यादा हो जाए या होंठों के गिर्द नीला रंग नजर आए, फौरन डॉक्टर के पास भागें।